गुड आफ्टरनून एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज है फ्राइडे और मेरा आज फास्ट है, तो कपड़े तो बस रोज़ ही हो जाते हैं धोने के। तो आज भी मैंने कपड़े धोए थे और अभी 4 बजने वाले हैं, तो मैंने कपड़े उठा लिए हैं बाहर से। और अभी मैं ये प्रेस वाले कपड़े रख रही हूँ अलग से, और बाकी जो वैसे कपड़े हैं उनकी तय लगा के अलग रख रही हूँ। आजकल गर्मियों में कपड़े बहुत हो जाते हैं, बदबू आती है। कपड़े बाहर जाने के अलग होते हैं, अंदर पहनने के अलग होते हैं, तो 2-2 जोड़ी के तो सबके हो ही जाते हैं। तो मैं कपड़े रोज़ ही धो लेती हूँ आजकल थोड़ा थोड़ा करके। और अभी 4 बज रहे हैं, आज मेरा फास्ट है, तो मैं अब बना लूँगी। अरबी की सब्ज़ी बना रही हूँ आज। और अब मैं आ गई हूँ किचन में, और मैं अभी चावल के आटे का हलवा बना रही हूँ। और ये मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं किस तरह से बना रही हूँ। ये मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ घी, और अब मैं आटा रखूँगी। और आटे को थोड़ा हम पानी में पहले भिगो देंगे। मैंने आटा और चीनी मिक्स कर दी है। इसमें घी ज़्यादा लगता है, वो देखिए मैंने 1 कटोरी करीबन घी रखी है, 3 चम्मच घी रखी थी मैंने। और ये रहा आटा, इसमें मैंने थोड़ा पानी डाल दिया है, और चीनी और आटा है ये। इससे पहले मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और इसको बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और बहुत गाढ़ा भी नहीं करना है। और ये हलवा सिर्फ घी में ही पकता है, इसमें बाद में पानी नहीं डलता है। जितना हमने अभी डाल लिया है ये बस उतना ही पानी डालना है, उसके बाद कोई पानी इसमें डालना नहीं होता है। तो मैं अभी थोड़ा मुझे गाढ़ा लग रहा था, ये थोड़ा और डाल रही हूँ मैं पानी। और इसको मैं फिर से ऐसे मिक्स कर लूँगी। और ये हलवा मैंने अपने मम्मी से सीखा था बनाना। ये हमारे गांव में बहुत बनता था पहले, और कोई अच्छे काम जब होते हैं शादी ब्याह में तब भी ये बनता है, चावल का हलवा। चावल के आटे का हलवा होता है ये, और हमारे वहाँ इसको कसार भी बोलते हैं। तो ये मेरा घी गरम हो गया है, और अब मैं ये डाल रही हूँ आटा। और इसमें मैंने चीनी भी मिक्स कर दी थी पहले ही, ये देखिए। ये अब मैं सारा डाल दूँगी। और इसमें थोड़ा टाइम लगता है, कम से कम 10-15 मिनट लग जाते हैं इसको पकाने में अच्छे से, क्योंकि टाइम लगता है। इसे थोड़ा हल्की आंच में बनाना पड़ता है, और अच्छे से ऐसे ही घी में ही पकता है ये, इसमें बाद में पानी नहीं डलता है। और अभी देखिए कितना सारा हो रहा है, और पानी सा भी हो रहा है। जब बाद में बन जाएगा तो बहुत कम हो जाएगा, और पानी इसका सारा सूख जाएगा, और घी फिर ऊपर आ जाएगा जितना इसमें घी है। अभी आपको घी नहीं दिख रहा होगा, देखिए घी सारा इसमें मिक्स हो गया है। और जितना ये पकता जाएगा, बनता जाएगा अच्छे से, और इस घी ऊपर आते जाएगा। और क्या है कि ये देखिए हल्का हल्का अब दिख रहा है घी, क्योंकि मुझे 3-4 मिनट हो गए हैं, तो मैं आपको दिखा रही हूँ। हल्का घी छोड़ रहा है इधर उधर से, और इसको ऐसे ही धीरे धीरे पकाना पड़ता है हल्की आंच में, और इसीलिए इसमें टाइम लगता है। और मेरे को बाद में मार्केट जाना है, फ्राइडे मार्केट लगता है इधर पीछे, तो मैं वहाँ जाऊँगी सब्ज़ी वगैरह लेने। आज घर में कुछ सब्ज़ी भी नहीं पड़ी है, और क्योंकि मैं आज मेरा फ्राइडे का फास्ट है, तो टमाटर मैं रखती नहीं हूँ, और हमेशा आलू की और कभी काले चने की सब्ज़ी बनाती हूँ। और आज मैं अरबी की सूखी सब्ज़ी बना रही हूँ, क्योंकि अरबी की सूखी सब्ज़ी भी अच्छी होती है बिना टमाटर की। बाकी और चीज़ें तो बिना टमाटर के बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं, तो इसलिए मैं काले चने और आलू ही ज़्यादा बनाती हूँ। लेकिन आज मैं अरबी की सूखी सब्ज़ी बना रही हूँ, और ये चावल का जो आटा होता है उसका हलवा बना रही हूँ, क्योंकि बहुत दिन से हमने ये हलवा खाया नहीं था। हमेशा दलिया और सेमी ही हमारे घर में ज़्यादा बनती है। खीर भी मैं बहुत कम बनाती हूँ, क्योंकि खीर बच्चे खाते नहीं हैं। और ये इसलिए आज मैं हलवा बना रही हूँ बहुत दिनों के बाद। और इधर मुझे हो गए हैं अब 10 मिनट हो गए हैं मेरे को इसे बनाते बनाते, तो मैं आपको दिखा रही हूँ। अभी देखो कितना कम हो गया है। जितना अच्छे से पकेगा ये उतना कम हो जाएगा, और इसका कलर ऐसे ही रहेगा वाइट, और हल्का सा ब्राउन हो जाएगा बाद में थोड़ा बहुत। और ये बाद में बहुत ही टेस्टी होता है खाने में। और जितना ये पक रहा है उतना ही इसका घी आपको दिख रहा होगा, पूरा घी दिखाई देगा इसका बाद में।
जितने भी हमने इसमें घी डाला है। तो ये हो गया मेरा हलवा रेडी और अब मैं इसे ढक के रख दूँगी। और मैं आटा लगा रही हूँ क्योंकि मुझे मार्केट जाना है सब्ज़ी वगैरह लेने, तो वहाँ मुझे आधा घंटा तो लग ही जाएगा, आधा एक घंटा। तो मैं आटा लगा के फ्रिज में रख दूँगी और सब्ज़ी बना के हलवा बना के ये मैं रख के जाऊँगी बाद में आके, क्योंकि थकावट हो जाती है बाहर से जब आती हूँ तो फिर मन नहीं करता काम करने को। इसलिए मैं आटा लगा के फ्रिज में रख दूँगी और सब्ज़ी भी बना के और हलवा बना के ढक के फिर आधा घंटा लगेगा मुझे वहाँ बाज़ार में, ज़्यादा नहीं, एक भी लग जाएगा। तो मैं आके फटाफट फिर मुँह हाथ धो के अपना पूजा कर लूँगी, उसके बाद मैं अपने लिए रोटी बना लूँगी। और अब मैं आटा गूँध रही हूँ, इसे मैं फ्रिज में रख दूँगी अब। ये आटा हो गया मेरा एकदम तैयार। अब मैं इधर अरबी मैंने छील के रख दी है और मैं अरबी अब कट कर लेती हूँ, छोटे छोटे पीस कर लूँगी। और आज मैं अरबी की सूखी सब्ज़ी बना रही हूँ, बिना टमाटर डाले, बहुत अच्छी होती है। और बच्चों के लिए थोड़ा सा दाल भी है, मैंने आज दिन में उनके लिए दाल चावल बनाए थे, तो अरहर की दाल बनाई थी उनके लिए। और टमाटर तो मैं आज डालती ही नहीं हूँ, बच्चों के लिए भी नहीं डाला था, तो उनके लिए थोड़ा दाल भी है और थोड़ी ये सूखी सब्ज़ी ले लेंगे वो। और ये मैं मिर्च काट रही हूँ, इसमें हरी मिर्च, और मेरे पास इसमें मैं धनिया भी डालूँगी बाद में। हरा धनिया बहुत ही स्वाद होता है धनिया डाल के, क्योंकि अभी धनिया नहीं है, तो मैं इसे बना के ढक के रख के जाऊँगी और फिर मैं मार्केट से धनिया ले आऊँगी, तो बाद में रख दूँगी मैं इसमें धनिया। और सिंपल सा कुछ भी नहीं करना है, इसमें मैं जीरे का छौंका लगाऊँगी और तेल में अच्छी तरह से भून के और थोड़ी देर के लिए पका दूंगी। और अरबी की सूखी सब्ज़ी एकदम तैयार हो जाएगी, क्योंकि उबाल तो हमने पहले ही रखे हैं। ये मैंने जीरा डाल दिया है और अब मैं अरबी डाल रही हूँ। अब मैं इसमें हल्दी मिर्च नमक जो है वो सब डाल दूँगी। आज मैं गरम मसाला भी नहीं डालती हूँ अपनी सब्ज़ी में, सिर्फ धनिया पाउडर डालती हूँ मैं। और आज के दिन में फ्रूट भी केले के अलावा कुछ नहीं लेती हूँ, क्योंकि इसमें खट्टा बिल्कुल भी नहीं खाना होता है, बहुत परहेज होता है खट्टे का, तो मेरे को डर लगता है। मैं कोई भी ऐसी चीज़ नहीं बनाती हूँ घर में खट्टा जिसमें थोड़ा भी हो। तो सब्ज़ी मेरी तैयार हो गई है अब बन के, और अब मैं बाद में इसमें धनिया डाल दूँगी, क्योंकि अभी मेरे पास धनिया है नहीं। और अब मैं मार्केट की तैयारी कर रही हूँ और अभी 5:30 हो चुके हैं। मुझे सब्ज़ी बनाते और आटा लगा के रख दिया है, सब्ज़ी बना के रख दी है, और मैंने हलवा भी बना लिया है। उसमें हलवा बनाने में थोड़ा टाइम लगा मुझे। और तो अब मैं फटाफट से बाल वगैरह बना के अपने मार्केट जाऊँगी, थोड़ा सब्ज़ी वगैरह लेके आऊँगी, तो उसके बाद मैं पूजा करूँगी और अपना खाने की तैयारी करूँगी डिनर की। बस हो गई हूँ मैं तैयार। बस पीछे मैंने चोटी बांध ली है, एक रबड़ लगा लिया है, तो फिर मैं आपको मिलूँगी मार्केट से आने के बाद। तो चलती हूँ फिर अभी मैं मार्केट और सब्ज़ी लेके आती हूँ। और गाइस मैं आ गई हूँ मार्केट से, मुँह हाथ धो के मेरी दिया बत्ती हो गई है जैसे आप देख रहे हो। मंदिर में मैंने हलवा भी रख लिया है
जो मैंने बनाया था चावल के आटे का। और आज गुड़ चना ही प्रसाद के रूप में लिया जाता है, तो मैंने गुड़ चना भी रख दिया है मंदिर में। आपको दिख रहा होगा, ये है पानी और ये हलवा है, और उधर मैंने रखा है कटोरी में गुड़ चना, क्योंकि माता को आज गुड़ चने का भोग तो जरूरी लगाना पड़ता है। गुड इवनिंग एवरीवन। और अब मैं आई हूँ, अभी मार्केट से आई थी। तो जैसे कि आपने देखा, मैं सब्जी और हलवा बना के गई थी। उसके बाद मैंने आके मुँह हाथ धो के और रोटी बनाई। उसके बाद मैंने दिया बत्ती करी, पूजा कर ली है। तो मैं अब खाना खाती हूँ और अब मैं अपने लिए खाना लगा रही हूँ। और ये मेरी अरबी की सूखी सब्जी बनाई थी मैंने। ये मैं पहले ही मार्केट जाने से पहले बना के गई थी, फिर मैं थक जाती हूँ तो लेट भी हो जाता है। और अभी हो गए हैं 7:30 हो गए हैं अभी। तो अब मैं खाना लगा रही हूँ। ये है हलवा जो मैंने बनाया था आज। और ये गाय के लिए मैं रोटी निकाल देती हूँ। आज मेरा फास्ट है, इसलिए वैसे तो सुबह निकालते हैं, लेकिन अभी आज मेरा व्रत था, तो अभी शाम को मैं खाना खाने से पहले गाय के लिए निकाल देती हूँ रोटी। और ये देखिए गाइस मेरा खाना। और ये देखिए, ये है हलवा चावल का, जो मैंने आपको दिखाया था बना के। ये सिर्फ ये घी में बनता है। और ये है अरबी की सब्जी, सूखी सब्जी। ये है मेरी रोटी। तो मैं अब रात का डिनर कर लेती हूँ। और मेरी वीडियो आपको अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। और आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा आप किस चीज पे ब्लॉग देखना चाहते हैं। और मैं हमेशा यही बोल रही हूँ आजकल, क्योंकि आप कमेंट जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा कि किस चीज को और ब्लॉग देखना चाहते हैं। तो मैं आप डिनर कर लेती हूँ अपना। आज मैं जल्दी इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मेरा फास्ट है। तो बाकी सब बच्चे और आज बाद में करेंगे, वो अभी आए नहीं है। तो मेरी तबीयत भी खराब हो जाती है, मुझे दवाई खानी पड़ती है, तो इसलिए मैं अभी डिनर कर लेती हूँ। तो फिर मैं आपको मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।